हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू स्टडी विद सुनील जिंदल। तो अभी PSSB मोहाली बोर्ड ने जो है सीनियर असिस्टेंट कम इंस्पेक्टर की टाइपिंग टेस्ट की डेट अनाउंस कर दी है, जो कि नेक्स्ट वीक रहेगा 30/11 को, यानी कि अराउंड अराउंड एक हफ्ता ही है। लेकिन इसमें बात देखने वाली है कि जो एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन इशू किया साथ में, हम लोग इसमें वो डिस्कस करते हैं जो कि इम्पोर्टेंट रहने वाला है। जो इसकी एडवर्टीजमेंट नंबर थी वो 6/2023 थी और सीनियर सहायक कम इंस्पेक्टर की इसमें टेस्ट था, जो कि 30/11 को होगा। अब इसकी हम लोग इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं। सबसे मेन बात ये है कि ये जो है एक कंप्यूटर यानी कि ऑनलाइन होगा, ये ऑफलाइन नहीं होगा। और जो पंजाबी में कई बार फ़ॉन्ट का इशू रहता है, तो उसके लिए उन्होंने मेंशन कर दिया है कि जो यूनिकोड रावी फ़ॉन्ट है वो यूज़ किया जाएगा इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड के अंदर। साथ में जो पंजाबी और इंग्लिश के टेस्ट होंगे ये दोनों ही जो रहेंगे 10-10 मिनट के रहेंगे, और दोनों टेस्ट के बीच में 5 मिनट्स का जो है एक ब्रेक भी आप लोगों को मिलेगा। उसके बाद जो ग्रोस स्पीड आनी चाहिए वो है 30 वर्ड पर मिनट। जो ग्रोस स्पीड टेस्ट है ना, इनके पंजाबी में भी 30 वर्ड पर मिनट और इंग्लिश में भी 30 वर्ड्स पर मिनट की आनी चाहिए। और जो गलतियां इन्होंने बोला है कि मैक्सिमम जो है 8% मिस्टेक जो है परमिसिबल है। और ये सिर्फ इंग्लिश के लिए नहीं है, ये दोनों पंजाबी के लिए हैं। और एक दो चीज़ और इसमें मेंशन करी हैं। पैरा नंबर जो 7 है उसके नीचे लिखा हुआ है कि द टेबल बिलो गिव्स द करेक्ट कीज कॉम्बिनेशन फॉर द टाइप ऑफ वोवल। ये आपको जो है इसके अंदर यूज करना है। लाइक एज यू सी ऑन द स्क्रीन, जो इस तरह का जो होगा इसको करेक्ट माना जाएगा, और जो भी लगा मात्रा अगर इस तरह से बनकर आएंगी तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी, यानी कि इसको एज ए मिस्टेक काउंट करेंगे। और इस वीडियो की सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो ये है कि एक नोट दिया हुआ है, ग्रोस स्पीड इज ऑलवेज इज इंटीजर। यानी कि जो ग्रोस स्पीड आएगी वो इंटीजर आएगी, यानी कि आप लोगों ने मान लीजिए 10 मिनट के अंदर 298 वर्ड टाइप किए, तो 10 मिनट के हिसाब से 29.8 बन गया, लेकिन इंटीजर काउंट नहीं होगा। दे विल ट्रीट इट एज ओनली 29। और एक चीज़ और, मान लीजिए आपने टोटल 10 मिनट में 400 वर्ड टाइप किए और आपकी जो हैं 50 जो है मिस्टेक निकल आई, तो यानी कि 350 रहेगा।